दोस्तों, इस लड़की के पिता अपने बेटी के घर आते हैं, लेकिन वह देखते हैं अपने दामाद को झाड़ू लगाते हुए। तभी यह सुनकर उनकी बेटी आ जाती है और अपने पापा को बताने लगती है कि पापा यह झूठ बोल रहे हैं, इस घर का सारा काम मैं करती हूँ और ये आपके सामने झूठ बोल रहे हैं। लेकिन लड़की के पिता जानते हैं कि उनकी बेटी झूठ बोल रही, तो वह अपने दामाद से पूछने लगते हैं, लेकिन वह लड़का ऐसा कुछ बताता है जिससे लड़की के पिता के पैरों तले जमीन खिसक जाते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब वह लड़का कहता है कि आपकी बेटी ने सारे प्रॉपर्टी अपने नाम पर करवा ली है। तब उस लड़की के पिता अपनी बेटी को अपने घर से निकाल देते हैं और अपने दामाद से माफी मांगने लगते हैं।